इस 2 से 3 मिनट की वीडियो में आज हम जानेंगे कि अगर किसी को सर्दी, खांसी, बुखार या जो भी लक्षण आमतौर से वायरल बुखार के होते हैं वो मिलता है, तो वो कैसे डिफरेंशिएट कर सकता है, कैसे अलग कर सकता है, कैसे ये समझे कि उसको कोरोना वायरस है या फ्लू है, एलर्जी है, कौन सी बीमारी है। तो बहुत शॉर्ट में ये वीडियो होने वाला है। इस पे मैंने कल एक दूसरा वीडियो अपलोड किया था जो थोड़ा लंबा हो गया, 7-8 मिनट का हो गया, लेकिन ये 2-3 मिनट में आप बिल्कुल क्लियर समझ सकते हैं कि आपको कब आप ये समझेंगे कि मुझे कोरोना वायरस का लक्षण है, कब आप ये सोचें कि मुझे फ्लू है, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अगर कोरोना वायरस किसी को है तो फ़ौरन उसकी जांच होनी चाहिए, फ़ौरन उसको घर से अलग होना चाहिए ताकि ये बीमारी किसी में फैले ना। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं, आप ऊपर वाला कॉलम देखिए सिम्टम्स, यानी कि सिम्टम के साथ अगर हम सीधे देखते हैं तो देखिए उसमें कोविड-19, कॉमन कोल्ड, फ्लू और एलर्जी, ये चार बीमारियां हैं, जिसमें एक पहला जो कॉलम है ये वाला, ये सिम्टम्स का कॉलम है। अब इसमें हम पहले ऊपर के 3 जो हैं वो मेन है, सबसे इंपॉर्टेंट है, उसके बाद नीचे भी हम थोड़ा सा बात कर लेंगे। तो ऊपर में जैसे हम देखते हैं कि बुखार, अब ये तीनों सिम्टम का एक साथ मरीज में मिलना ज़रूरी है, पेशेंट में। अगर किसी में बुखार मिलता है या सूखी खांसी मिलती है या किसी में खाली सांस फूलने की बीमारी मिलती है तो ज़रूरी नहीं है कि उसको कोरोना वायरस हो। तो तीनों का मिलना ज़रूरी है। अब हम बताते हैं उसको। सबसे पहले आप फीवर को देखिए। तो फीवर देखिए, कोविड-19 जो कोरोना वायरस में बहुत कॉमन होता है, आमतौर से मिलता है, लेकिन कॉमन कोल्ड जो सर्दी होती है उसमें नहीं मिलता है आमतौर से, और फ्लू में जो वायरल बुखार होता है उसमें भी कॉमन है बुखार। और एलर्जी की बात करें तो उसमें कभी कभी मिलता है, कभी नहीं मिलता है। तो यानी बुखार को अगर हम देखें तो कोरोना वायरस में और फ्लू में कॉमन है। इसी तरीके से हम दूसरा सिम्टम जो ड्राई कफ है वो भी कोविड-19 और फ्लू यानी कि इन दोनों बीमारियों में कॉमन है। अगर आपको बुखार और सूखी खांसी है तो आपको कोरोना वायरस भी हो सकता है, फ्लू भी हो सकता है। अब हम तीसरी चीज़ पे आते हैं, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ यानी कि सांस फूलना। इसको अगर हम देखते हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ कोविड-19 में कॉमन है, यानी कि कोविड-19 में मिलेगा। इसी के साथ साथ कॉमन कोल्ड और फ्लू में किसी को भी सांस फूलने की बीमारी नहीं मिलेगी, यानी कि वो सांस उसकी नहीं फूलेगी, वो आसानी से चल सकता है, कोई दिक्कत उसको नहीं होगी। लेकिन कोरोना वायरस में सांस बहुत तेज़ फूलती है, बहुत ज़्यादा फूलती है सांस, जो इंसान जल्दी जल्दी लेता है और सांस को रोक नहीं सकता है वो। जैसे हम लोग नॉर्मल लोग 40 से 50 सेकंड रोक लेते हैं सांस को अंदर लेकर के, लेकिन जो कोविड का पेशेंट होगा वो बिल्कुल भी नहीं रोक पाएगा। तो लेकिन अब ये सांस फूलने की बीमारी देखिए, एलर्जी वाली अगर किसी को प्रॉब्लम है तो उसमें सांस फूलने की बीमारी मिलेगी। तो अगर किसी को सांस फूलने की बीमारी है तो उसको एलर्जी भी हो सकती है, कोविड भी हो सकता है। लेकिन अगर उसको कोविड होगा तो साथ में ड्राई कफ यानी सूखी खांसी होगी, बुखार होगा, ये तीनों चीज़ें एक साथ होंगी। तो ये चीज़ आप समझिए मोटा मोटा। अगर किसी को फीवर है, साथ में ड्राई कफ बहुत ज़्यादा, सूखी खांसी बहुत ज़्यादा है और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, सांस फूलने की बीमारी है, तो उसको फ़ौरन अभी जो कंडीशन है उसको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। जो भी सरकारी जहाँ पे चेक हो रहा है, जहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ हैं वहाँ पे जाना है, अपनी बात बतानी है, अपनी हिस्ट्री देनी है और चेकअप करवाना है। लेकिन अगर किसी को ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इन तीनों में से कोई एक लक्षण नहीं मिलता है, तो उसको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। लेकिन एक चीज़ और है कि कुछ लोगों में लक्षण नहीं आते हैं, सिम्टम्स नहीं आता है, तो उनका टेस्टिंग के बाद ही पता चलता है। तो अगर आपको किसी से आप टच में नहीं आए हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप टेंशन ना लें। लेकिन अगर कोई मरीज़ है जिससे आप टच में आए हैं तो आपको टेंशन लेना है, आपको फ़ौरन अपनी जांच कराना है, चाहे आपको कोई प्रॉब्लम हो या ना हो। दोस्तों, ये जानकारी कोविड, फ्लू और एलर्जी के बारे में। अगर आपको जानकारी पसंद है, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़रूर साझा करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।